चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना, और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना। तो दोस्तों आ गया है संडे एक और बार, और हम आ गए एक और बार Q&A वाला वीडियो लेकर। Q&A 160 है आज का ये वीडियो। और जो लोग पहली बार आए हैं उनको बता दें कि दृष्टिबाधित लोगों के लिए, ब्लाइंड लोगों के लिए हम लोग टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए वीडियोस बनाते हैं, और इस वीडियो में सवाल और जवाब होते हैं। अगर आपके मन में भी टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए, अपना नाम लिखिए और अपना सवाल लिखिए। आने वाले संडे में हम आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि जानकारी सब तक पहुँचे और हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिले, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लग जाती है। कुछ लोगों की वीडियोस की रिकमेंडेशन आई है, वीडियोस आने वाले समय में अपलोड हो जाएगी। आदिल जी का यहाँ पे सबसे पहला सवाल है कि टॉकबैक में स्लाइडर काम नहीं कर रहा है, ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो नहीं, वॉल्यूम भी कम ज़्यादा नहीं हो रही। देखिए, वॉल्यूम के लिए तो एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम के लिए अलग से ऑप्शन मिल जाता है। अप एंड डाउन करोगे आप वहाँ पर तो एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम का ऑप्शन आएगा, उससे इंक्रीज या डिक्रीज आप कर सकते हो। और आपका जो ब्राइटनेस वाला प्रॉब्लम है, ऑटो ब्राइटनेस आप एक बार चेक कीजिए, या फिर नोटिफिकेशन पैनल में होल्ड करके अप या डाउन आप करिए तो आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। निर्मल जी यहाँ पर कहते हैं कि मोटोरोला का G34 यहाँ पर फ़ोन है, इसमें कितने एंड्रॉयड अपडेट आएंगे, कैसे पता चलेगा? देखिए, ये जानकारी तो आपको नेट पे मिल जाती है, आप नेट पे सर्च करोगे तो इसकी जानकारी मिल जाएगी। वैसे इस फ़ोन में एक मेजर अपडेट मिलेगा और 3 साल की सिक्योरिटी अपडेट मिलेगी, यानी कि एंड्रॉयड 15 इस फ़ोन को मिलने वाला है। जेका बैंगलो जी यहाँ पर कहते हैं कि सैमसंग का A14 वाला फ़ोन है, व्हाट्सएप में एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम फ़ोन में ही आता है, ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद भी सेपरेट ऐप साउंड बंद है, फिर भी फ़ोन को सेफ मोड में डालिए, ये सॉफ्टवेयर ग्लिच हो सकता है। सेफ मोड में डालिए, ऑन करिए और उसके बाद फिर ब्लूटूथ रिकनेक्ट करिए और फिर ट्राई कीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉर्ट आउट हो जाएगा। भोलू जी कहते हैं क्या मनी ऐप एप्लीकेशन जो है एक्सेसिबल है? जी हाँ, बिल्कुल मनी एप्लीकेशन एक्सेसिबल है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसकी लिंक कोशिश करेंगे व्हाट्सअप चैनल पर देने के लिए। तन्मय जी कहते हैं कि ब्रेल बुक ऑर्डर करनी है, कहाँ से ऑर्डर करें? ऑनलाइन में मिलना डिफिकल्ट है, आप ऑफलाइन में किसी NGO से कांटेक्ट करिए और वहाँ से उसको ऑर्डर करिए। हर्षल प्रजापति जी कहते हैं कि Redmi 5 वाला फ़ोन है, इसमें Redmi का ही एप्लीकेशन है, फ़ोन एप्लीकेशन, बिना टॉकबैक के फ़ोन कैसे उठाएं? लेकिन इसमें टॉकबैक भी तो होगा, आप टॉकबैक के साथ भी उठा सकते हो। वैसे बिना टॉकबैक के फ़ोन उठाने के लिए आपको अगर लो विजन हो तो ग्रीन वाला एरो दिखाई देता है, उस पर होल्ड करके आपको स्वाइप अप करना है, आपका फ़ोन रिसीव हो जाएगा। विशाल जी कहते हैं कि लावा का फ़ोन है, व्हाट्सअप कीप स्टॉपिंग, इस तरह से बता रहा है कि क्या करें। देखिए, आप ना अपने फ़ोन का स्टोरेज खाली करिए, स्टोरेज जितना आप खाली रखोगे उतना व्हाट्सअप अच्छे से चल पाएगा। स्टोरेज खाली रखिए, व्हाट्सअप पे अनवांटेड चीज़ें डिलीट करिए, तो आपका जो व्हाट्सअप अच्छे से चलेगा। अजहर जी कहते हैं क्या किसी यूट्यूब चैनल को दूसरे अकाउंट पे शिफ्ट कर सकते हैं, और यदि कर सकते हैं तो कैसे? ब्रांड अकाउंट बनाना होता है आपको, ब्रांड अकाउंट बना के आप मेल आईडी और सेम चैनल का सेम नाम से चैनल बना के आप अपने अकाउंट को जो है अपने चैनल को दूसरे अकाउंट पे जो है शिफ्ट कर सकते हो, और कोशिश करेंगे डिटेल में इस पर वीडियो बनाया जाए। यूज़र कहते हैं कि मुझे IRCTC में बुकिंग करते समय कैप्चा आता है, क्या ऐसा करें जिससे OTP आए? देखिए, जब आप लॉगिन करते हो तो वहाँ पर भी एक चेकबॉक्स होता है, लॉगिन एंड बुकिंग OTP। तो आप जब उस पर क्लिक करोगे तो आपको लॉगिन करते हुए भी OTP आएगा और बुकिंग करते हुए भी OTP ही आएगा। फर्स्ट जब आप लॉगिन करते हो तो आप चेकबॉक्स को चेक करना है। वैभव जी यहाँ पर कहते हैं कि टेलीग्राम में वर्ड्स ट्रांसलेट करने के लिए कोई बॉट बताइए। बॉट वैसे बहुत सारे लेकिन प्रॉपर काम नहीं करते हैं, और कुछ अगर है तो एक 2-4 मैसेज करने के बाद में वो प्रीमियम लेने के लिए कहते हैं कि पेड करने के लिए बोलते हैं। तो टेलीग्राम का जो ऑफिशियल है आप उसका ही प्रीमियम लीजिए, उसमें जो है ये चीज़ आप इजीली कर पाएंगे। कारी शास्त्री जी यहाँ पर कहते हैं कि जब से एंड्रॉयड 14 आया है व्हाट्सअप पे वॉल्यूम बटन से कॉल आंसर नहीं हो रही। सैमसंग में होता था पहले, लेकिन अब नहीं हो रही है। हाँ, लेकिन आप जेस्चर से जो है इसको कर सकते हो, जेस्चर सेट करके। बसवराज जी यहाँ पर कहते हैं कि यदि मोबाइल स्विच ऑफ करके चार्ज पे लगाए तो क्या मोबाइल के लिए अच्छा है या नहीं? बिल्कुल मोबाइल के लिए तो अच्छा है, लेकिन आप फ़ोन को ऑन करके एयरप्लेन मोड पे डाल के चार्ज पे लगाइए ताकि फ़ोन फास्ट चार्जिंग हो पाए। मोहम्मद हामिद जी यहाँ पर कहते हैं कि क्या एयरपोर्ट
में अकेले ट्रैवल कर सकते हो? हाँ बिल्कुल, हम अकेले ट्रैवल कर सकते हैं एयरपोर्ट पे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वहाँ पर तो एयरपोर्ट में आपको गाइड मिल जाता है, उससे कोई इशू नहीं आते। दीनानाथ जी कहते हैं कि यूनिवर्सल कॉपी अपने आप कुछ देर के बाद बंद हो जाता है, क्या करें? आप बैकग्राउंड एक्टिविटीज़ की ऑन करके रखिए, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन से इसको बंद करके रखिए, तो आपका ये एप्लीकेशन बैकग्राउंड में बंद नहीं होगा अपने आप। सुभान मोहिद्दीन जी हैं, कहते हैं कि एक्सेल में उर्दू टाइप कैसे करें? उर्दू फॉन्ट, उर्दू कीबोर्ड डाउनलोड करके रखना पड़ेगा आपको, तब आप उर्दू टाइप कर सकते हो अपने कंप्यूटर में। मेरा यहाँ पर इनका नाम समझ में नहीं आ रहा है। रेडमी 11T 5G 11T 5G फ़ोन है। कीबोर्ड वॉल्यूम बटन प्रेस करने पर कीबोर्ड बार बार अनाउंस कर रहा है कीबोर्ड। तो ये टॉकबैक की प्रॉब्लम है, जब से टॉकबैक अपडेट आया है 14 वाला, उसके बाद से ये प्रॉब्लम चालू हो गई है ना। जब तक नया अपडेट नहीं आता तब तक इसका कोई सोल्यूशन नहीं है फिलहाल तो। मोहम्मद अजान जी कहते हैं कि ऐसा कोई गेम बताए जो आईफोन के लिए एक्सेसिबल है। ऐसे तो काफ़ी सारे गेम्स आईफोन पर अवेलेबल है और यूट्यूब पर इस पर वीडियोस भी अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हैं। हमने पर्सनली आईफोन पे कभी कोई गेम नहीं खेला, इसके लिए रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं यहाँ पर। हाँ लेकिन यूट्यूब पर वीडियो ज़रूर अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सुजीत साहू जी कहते हैं कि HP का लैपटॉप लिया है खुद से, और क्या आपके समूह से ये प्राप्त हो सकता है? जी हाँ बिल्कुल, हमारे समूह से भी आपको इसकी लिंक प्राप्त हो जाएगी। वैसे आप सर्च करोगे क्रोम में तो आपको इजीली वहाँ पर काफ़ी सारे एंटीवायरस मिल जाएंगे। वैसे इस पर डिफ़ॉल्ट भी होता है, वो भी आप चेक आउट कर सकते हैं। अब्बास अली जी कहते हैं कि यूट्यूब चैनल पे 50 सब्सक्राइबर है, AZ स्क्रीन रिकॉर्डर से लाइव जाने पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? प्रॉब्लम तो वैसे नहीं होगी, लेकिन क्यों आपको 50 सब्सक्राइबर है फिर भी लाइव करना है ना। आप तो उसे सब्सक्राइबर बढ़ा लीजिए, उसके बाद फिर आप लाइव करिए, अच्छा रहेगा। हमारा संस्कृति यहाँ पर कहते हैं कि कॉल के दौरान बैकग्राउंड में आवाज़ चलती रहती है और वॉइस नोट करते समय टॉकबैक की आवाज़ भी जाती है। वॉइस नोट करते समय टॉकबैक की आवाज़ आती है व्हाट्सएप में, तो उसका सोल्यूशन हमने बताया है, वीडियो आप चेकआउट कर लेना, सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगी। और बैकग्राउंड नॉइज़ जाता है कॉल के दौरान, तो बैकग्राउंड में अगर टॉकबैक की आवाज़ आ रही है तो आप टॉकबैक को सस्पेंड रिज्यूम कर सकते हो, वही चीज़ यूज़ करके जो हमने बताई है। और अगर आती है तो आप कॉल के दौरान टॉकबैक की वॉल्यूम कम रखोगे तो आपको इरिटेशन नहीं होगी, या फिर आप एक बार स्वाइप कर लोगे तो भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये कुछ लोगों के फ़ोन में टॉकबैक अपडेट होने के बाद भी ये प्रॉब्लम आ रही है, फिर आप फ़ोन एप्लीकेशन ट्राई करिए। दूसरा वाला निखिल जी कहते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा में हमें ATM चाहिए, लेकिन ATM नहीं दे रहे, सिग्नेचर आनी चाहिए। आप GR दिखाइए उन्हें, GR दिखाएंगे तो आपका जो प्रॉब्लम वो सॉर्ट आउट कर देंगे। कृष्ण जी कहते हैं कि कमेंट्री स्क्रीन रीडर, आगे आपने कुछ भी नहीं लिखा है, अपना सवाल ज़रूर चेक कीजिएगा। कमेंट्री स्क्रीन रीडर मतलब क्या, आगे कुछ भी नहीं लिखा है आपने। दीपेंद्र शिल्पा जी यहाँ पर कहते हैं कि मोबाइल में कोडिंग करने के लिए कौन सा एप्लीकेशन अच्छा है? हाउ टू लर्न कोडिंग आप सर्च करोगे वी टॉक फॉर ब्लाइंड यूजर, आपको हमारे द्वारा बनाए गए 2-3 वीडियोस मिल जाएंगे, आप उनको ट्राई कर सकते हो, सीख सकते हो उनसे कोडिंग कैसे करनी है, किस प्रकार आप जो है कोडिंग वगैरह कर सकते हो, सारी जानकारी उन वीडियोज़ में डिटेल में अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सत्यम वर्मा जी कहते हैं कि हम लोग ATM पिन कैसे बना सकते हैं? आपको एक्सेसिबल ATM ढूंढना है, जो कि टॉकिंग वाले ATM होते हैं, वहाँ पर आपको अपने हेडफोन का यूज़ करते हुए आप सारे जो ऑप्शंस है, जैसे हमें IVR में ऑप्शंस मिलते हैं 1 2 3 जिस तरह से, तो वहाँ पर भी आपको उस तरह से ऑप्शन मिल जाएंगे और आप पिन जनरेट इजीली कर पाओगे। दिनेश मित्तल जी कहते हैं कि डुअल स्पीकर सिर्फ मोटरोला के फ़ोन में होते हैं या सैमसंग रेडमी में भी होती है? जी बिल्कुल, सैमसंग रेडमी वाले फ़ोन में भी डुअल स्पीकर होते हैं, ऐसा नहीं है मोटरोला में ही होते हैं, सभी फ़ोन में होते हैं। और आजकल स्टीरियो स्पीकर सभी फ़ोन में आने लगे हैं। मुकेश जी कहते हैं कि सैमसंग का A12 वाला फ़ोन है, गूगल टॉकबैक बंद करके यूट्यूब शॉर्ट्स देखते हैं तो फ़ोन होम स्क्रीन पर चला जाता है, ऐसा क्यों? आप सिस्टम जेस्चर एक बार चेक कीजिए, हमने कुछ दिनों पहले भी इसका जवाब दिया था। सिस्टम जेस्चर चेक कीजिए, स्वाइप अप के लिए कुछ आपने एक्शन तो नहीं रखा हुआ है, सिस्टम जेस्चर को बंद कर दीजिए, है ना, तो आपको ये इशू नहीं आएगा। जनरली ये इशू जो है स्वाइप अप करते समय अगर आपकी फिंगर होम बटन पे टच होती हो तो होता होगा, या फिर आपने सिस्टम जेस्चर कुछ सेट कर रखे होंगे तभी ये प्रॉब्लम होता होगा, तो सिस्टम जेस्चर आप जरूर चेक कर लेना। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ सवाल, उम्मीद करते हैं आप लोगों को सवाल समझ में आए होंगे, जवाब भी समझ में आए होंगे। आप लोग ज़रूर इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करोगे, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना, टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए अबाउट पेज में विजिट करें। मैं था जीतूराज, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।